नमस्कार दोस्तों। यदि आपके मोबाइल के अंदर आपके जो मोबाइल की है वो आवाज़, जैसे आपने पहले नया लिया था उस टाइम आवाज़ आपकी बहुत अच्छी थी, बहुत ज़्यादा थी, लेकिन धीरे-धीरे जैसे-जैसे आपका मोबाइल पुराना होता जाता है, आपके मोबाइल की आवाज़ बिल्कुल कम हो जाती है। आप कहीं कॉल करते हो तो आपकी आवाज़ नहीं आती, आप म्यूज़िक सुनते हैं तो बिल्कुल कम आवाज़ है। आप कई प्रकार के वीडियो देख के थक चुके हो, लेकिन कोई भी सॉल्यूशन नहीं निकल रहा, कोई भी हल नहीं निकल रहा। आज आपको मैं एक ऐसी ट्रिक बताऊंगा जिससे आपको कुछ नहीं करना, केवल आपको 1 या 2 मिनट का जो वीडियो है उसको देखना है, पूरा देखना है, बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है इसको। आपको एक सेटिंग करना है बिल्कुल, और उसके अलावा आपको कुछ नहीं करना। आपका जो मोबाइल का जो आवाज़ था, जो आप मोबाइल के अंदर जो म्यूजिक बजने की जो आवाज़ थी, वो बिल्कुल नए जैसी हो जाएगी। जैसे आपने पहले नया लिया था, उस समय जो आवाज़ आती थी मोबाइल के अंदर, वैसी आज उसकी मोबाइल की आवाज़ वैसी ही हो जाएगी, और कहीं कॉल भी करोगे, तो भी आवाज़ पहले जैसी हो जाएगी। आपको करना क्या है? आपको सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में जाना है। प्ले स्टोर में जाने के बाद में आपको एक ऐप डाउनलोड करना है, जिसका नाम है वॉल्यूम बूस्टर। जैसे वीओएल कुछ अक्षर डालोगे उसमें नीचे आ जाएगा वॉल्यूम बूस्टर। उसके बाद में जैसे ही कुछ ऐप खुलते हैं, तरह तरह के ऐप खुलेंगे, जिसमें एक रेड कलर का ऐप जिसमें स्पीकर का मार्का लगा हुआ है, वो ऐप आपको डाउनलोड करना है। अब इसमें ये ओपन हो गया, खुल गया। उसके बाद में इसको ओपन करना है। जैसे ही आप इसको ओपन करोगे, उसमें देखो इसके अंदर मेरा जो वॉल्यूम है वो 0% दिखा रहा है, क्योंकि तभी इसमें आवाज नहीं आ रही, और ये मोबाइल मेरा पुराना हो चुका है। और इसका साउंड हमें बढ़ाना है। अभी 0 से हमें देखो 100% कर देते हैं। उसके बाद में बूस्ट है, इसको भी 100% कर देते हैं। उसके बाद में बैक चले जाते हैं। देखो आवाज आ रही है ना। अब कोई म्यूजिक चला के दिखाता हूं आपको। दोस्तों अभी देखो कितनी फास्ट आवाज आ रही है इसके अंदर, पहले इतनी आवाज नहीं आ रही थी। तो ये आपको सेटिंग करनी है, और आपको कुछ नहीं करना, आपको कोई भी वीडियो देखने की जरूरत नहीं है। आपने ये सेटिंग कर ली और इस ऐप को डाउनलोड करके, और यदि आपने एक बार कर लिया, उसके बाद इस ऐप को डिलीट कर सकते हो। आपको कहीं भी कुछ देखने की जरूरत है, कहीं भी आपको प्ले स्टोर में सेटिंग करने की जरूरत नहीं है, उनसे कुछ नहीं होगा। ये केवल एक छोटी सी सेटिंग है, इसको आपको करना है। आप कॉल करोगे तब भी आपकी नए जैसी आवाज आएगी, और म्यूजिक सुनोगे तब भी आपकी नए जैसी आवाज आएगी। तो दोस्तों, ऐसे ही हम लेटेस्ट अपडेटेड वीडियो लाते रहते हैं, मोबाइल संबंधी, सॉफ्टवेयर संबंधी या अन्य टेक्निकल संबंधी। ऐसी वीडियो देखने के लिए चैनल को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।